Hi everyone, welcome back to my channel. I hope you guys are doing great. How is your quarantine going on? And also, did you notice a change in my background? So it's basically because I just filmed and posted so many videos with the same background. So I thought like it's kind of boring seeing the same face also with the same background so many times. And also I have so many videos in store like which I did not upload yet with the same background again. So today I thought like why not change the background. I usually don't do this because I shoot in my room, and here I'm sitting in my living room or the drawing room. Why I avoid shooting in this area is because my parents keep on coming and going. They talk, and also if you can hear children crying outside, they are my neighbors. So if I just sit in the middle, then mere parents ko bhi aane jaane mein dikkat hoti hai. They cannot talk, so I just don't feel like disturbing them and also not getting disturbed myself. So that's the reason why I prefer shooting in my room, and mera room bahut chhota hai. So you know, I just do not even search for a good location or a good space where I can shoot. I just search for a good place where I get a proper lighting. Of course, I have a ring light, but then ring light se bhi nahi hota kabhi kabar. What I do is I just put on my ring light, and also I sit just opposite to my that tube light. I got so many DMs from you guys that yeah, itna boring ho raha hai, kya kare. Now, if you have noticed that I am recently uploading a lot of stories in my Instagram, and if you are not following me on Instagram, link niche diya hua hai, jaake follow kar lo. So what I was saying is these days I am kind of uploading a lot of stories because I feel that that's how I keep up with you guys, or that's how I connect with you guys, or you guys can connect with me, what I'm doing, when I'm waking up, when I am eating. And I'm kind of enjoying this because usually main itna sab kuch nahi karti hu, itna sab kuch nahi khati hu. Yes, I maintain my diet, but then these days I'm kind of experimenting with my diet. I'm eating quite a lot, but I'm trying to make everything healthy. So yeah, so boring ho jata hai, to be very honest, because every day you're waking up, you're seeing the same people, you are not seeing anyone different. Ek ghar mein hi reh rahe hai, bahar nahi ja rahe hai, and then sleeping again. So it's kind of boring. But then for me, quarantine is boring, but then it's not like I don't have anything to do. My days are quite productive because I can film videos, which is a very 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 good thing for me, because usually main itna video nahi dalti thi pehle, mujhe time nahi milta tha. Abhi I can shoot a lot of videos, and even I'm experimenting on my photography skills. I mean, ghar pe hi main pictures le rahi hu. Also I'm doing makeup. I am practicing. Practice makes perfect, as you know. So अच्छा ठीक है, बहुत सारी बातें हो गई है, अभी हम चलते हैं हमारी वीडियो में. आज के वीडियो में मैं आपके साथ एक बहुत ज़्यादा रिक्वेस्टेड वीडियो शेयर करने वाली हूँ. मुझे रिक्वेस्ट ज़्यादा कमेंट्स में नहीं, डीएम में आते हैं इंस्टाग्राम में, पता नहीं क्यों. हाँ, सो इट्स अबाउट पिम्पल्स. सो मैं आपके साथ ऐसा एक क्विक आज रेमेडी शेयर करने वाली हूँ जिसको यूज़ करने के बाद आप एक रात में ही फ़र्क महसूस करोगे. So it will work for those girls or even for guys who get a pimple, like all of a sudden one or two pimples. ऐसा नहीं है कि जिनके face में बहुत ज़्यादा pimples है, hormonal pimples है, उनको शायद ये remedy काम ना आए. लेकिन अभी आप लोग नहीं देख सकते हो. Right now I have got a pimple because of which I thought of yes, अभी ये right time है ये video shoot करने का, क्योंकि मुझे भी ये remedy use करना है. आपको दिखा देती हूँ मैं, आप देख सकते हो ये एक sorry for my nail paint, I need to redo it. Anyways, so आप देख सकते हो यहाँ मेरा एक pimple है. I just got it recently. आई डोंट नो कब ये वीडियो अपलोड मैं करने वाली हूँ, लेकिन मुझे आज सुबह उठते ही इसको मैंने देखा. इवन मैंने एक स्टोरी डाली हुई है इंस्टाग्राम पे कि गॉट अप टू दिस, आई मीन गॉट अप विद दिस. सो ये रेमेडी आप सोने से पहले रात को यूज़ कर सकते हो. दूसरे दिन सुबह आपको क्या होगा, आप देखोगे कि ये जो पिम्पल है वो बहुत ज़्यादा सप्रेस हो जाएगा. मैं नहीं बोल रही हूँ कि ये गायब हो जाएगा,
तकरीबन दो दिन आपको एटलीस्ट इसको यूज करना है टू सी द रिजल्ट, लाइक ड्रास्टिक रिजल्ट. एक रात में तो आपको पता चल ही जाएगा कि ये काम कर रहा है, बिकॉज आपका जो ये पिंपल का जो फुला हुआ जो थिंग है, पिंपल जो है वो हमारा फुला हुआ होता है, वो थोड़ा सप्रेस हो जाएगा, वो बम जो है वो कम हो जाएगा. सो हम लोग क्या करते हैं, पिंपल जब होता है वो हम लोग फोड़ने की कोशिश करते हैं, हमको वो नहीं फोड़ना है गाइस. पिंपल फोड़ने से क्या होता है, हमारे इधर जो बैक्टीरिया होता है वो हम नहीं भी देखते. हम बोलते हैं हाँ हमने तो ऐसे किया है, फिर हमने हैंड वॉश कर लिया है, लेकिन थोड़े जो पार्टिकल्स हैं, ड्रॉप्स हैं, वो इधर उधर फैल जाते हैं, जिसकी वजह से हमारा पिंपल जो है स्प्रेड हो जाता है, हमको ज़्यादा पिंपल होने की आशंका रहती है. सो इसीलिए हम लोग क्या करेंगे, ये रेमेडी फॉलो करेंगे. बहुत सिंपल है, ओनली वन स्टेप एंड इट्स सुपर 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 इजी. यू गॉट टू लव मी आफ्टर दिस. प्लीज़ आप इसको यूज करने से पहले अपना फेस अच्छे से वॉश कर ले, एंड आई रिकमेंड यू दैट ये आप सोने से पहले ही यूज करें. सो गाइज, आप लोगों को चंदन का गुण तो पता ही होगा. सो ये रेमेडी इज ऑल बेस्ड ऑन चंदन, हाउ यू कैन यूज चंदन टू गेट रिड ऑफ योर पिंपल. सो विदाउट वेस्टिंग एनी मोर टाइम, लेट्स जस्ट जंप टू द वीडियो. गाइज, हियर इज माई पिंपल, आई होप यू कैन सी इट नाउ. बहुत गंदा लगता है ना जब आपको अचानक से एक पिंपल हो जाता है. क्या करें, पार्टी में जाना होता है या फिर कोई ओकेशन होता है, उसके पहले ही ये आ जाता है. नहीं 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 फोड़ना है उसको गाइस, बैक्टीरिया स्प्रेड नहीं करना है. सो इस रेमेडी के लिए हमारे पूजा घर में जो चंदन जिसमें हम पीसते हैं वो हमको लेना है. सो उसके बाद उसमें थोड़ा सा पानी ऐड करना है. यू नीड टू ऐड सम वाटर ऑन टू इट एंड देन उसको बहुत देर तक आपको पीसना है, जब तक कि आपको ऐसा कलर नहीं आ जाए. ये थोड़ा फ्लोई सा कंसिस्टेंसी होगा, ज़्यादा थिक नहीं होगा. वंस यू आर डन डूइंग दैट, इसको आप अपने फिंगर में लेके सिर्फ उसी जगह पे आपको लगाना है जहाँ पे आपका पिंपल है. एक हो, दो हो, तीन हो, मेक श्योर पिंपल इज़ वेरी फ्रेश. आपको रिसेंटली हुआ हो ऐसा पिंपल में ही आप इसको लगाए, और इसको लगाने के बाद सो जाइए. देखा आपने ये कितना सिंपल था. ये रेमेडी आपको एटलीस्ट दो दिन करना है, मैं बार बार बोल रही हूँ. एक दिन में आपको फर्क दिख जाएगा, ये जो आपका जो पिंपल है या फिर जहां भी आपको पिंपल है वो बहुत मोटा होगा. नेक्स्ट मॉर्निंग इट विल सप्रेस अ लॉट, एंड देन इफ यू डू द अदर डे ऑल्सो देन इट विल गो अवे. अगर आपको लगता है कि ये फिर भी आ सकता है, डू इट वन मोर डे. लेकिन आपका इससे क्या होगा, आप पिंपल नहीं फोड़ोगे तो यहाँ पे आपके होल्स नहीं होंगे, आपके जो बैक्टीरिया है वो स्प्रेड नहीं होगा, स्किन अपने आप दूसरे एरियाज के साथ मिक्स हो जाएगा. सो गाइज, इफ यू लाइक दिस वीडियो हिट ऑन दैट लाइक बटन, सब्सक्राइब टू माई चैनल, शेयर इट विद योर फ्रेंड्स. ये बहुत हेल्पफुल वीडियो है गाइज, क्लिक ऑन दैट नोटिफिकेशन बेल टू गेट नोटिफाइड व्हेनेवर आई अपलोड अ न्यू वीडियो.